हे एवरीवन, आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे और आपने अपना रिवीजन अच्छे से किया होगा। चलो एक रिवीजन करते हैं प्रीवियस लेटर्स की और उसके बाद हम नेक्स्ट लेटर की तरफ चलते हैं। ई ए बी ब सी ख डी ड ई ए एफ जी ग एच आई ई जे ज के एल एम एन ओ ओ पी प। तो अभी तक हम पी तक लेटर्स कर चुके हैं और आज का हमारा न्यू लेटर कौन सा है? क्यू। पी के बाद क्या आता है? क्यू। एंड द साउंड ऑफ क्यू इज क्व। एंड द साउंड ऑफ क्यू इज क्व। क्यू क्व क्विल, क्यू क्व क्विल्ट, क्यू क्व क्वीन, क्यू क्व question mark. Now repeat it with me. Q qua quill. Today's new word is Q qua queen Kunti. Q qua queen Kunti.